हेलो गाइस, हर हर महादेव। मैं निकल चुका हूँ एक ऐसी जर्नी में जिसमें आप सभी को 12 ज्योतिर्लिंग और 2 धाम के दर्शन कराऊंगा। मेरी जर्नी शुरू होती है नागपुर से। नागपुर से हम लोग जाने वाले हैं ट्रेन से दिल्ली, एंड दिल्ली से फिर हम लोग जाएंगे हरिद्वार। और केदारनाथ को मैंने इसलिए पहले चुना क्योंकि सबसे हार्डेस्ट एंड टफेस्ट जर्नी केदारनाथ की ही है। फिर केदारनाथ से हम लोग जाएंगे वाराणसी होते हुए झारखंड, एंड देन वाराणसी से फिर हम लोग आएंगे एमपी में ओमकालेश्वर, महाकालेश्वर, एंड देन फिर गुजरात जाएंगे द्वारकाधीश। फिर उसके बाद सीधा हम लोग 3 दिन की ट्रेन की जर्नी लेके हम लोग पहुंच जाएंगे तमिलनाडु में रामेश्वरम। देन फिर हम लोग आएंगे आंध्र प्रदेश में मल्लिकार्जुन, एंड फिर वहां से हम लोग महाराष्ट्र में एंटर करेंगे कृष्णेश्वर। फिर वहां से हम लोग जाएंगे भीमाशंकर से, एंड देन सबसे लास्ट होने वाला है त्र्यंबकेश्वर।